एक तो बारिश का मौसम, ऊपर से पकौड़े मिल जाए तो क्या ही पूछना है। तो आज मैंने बनाए हैं मूली के पत्तों से पकौड़े, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रंची। और आप भी इसका लुत्फ़ उठाइए और बनाइए और हमें बताइए कि आपको ये पकौड़ी कैसी लगी। तो फुल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर जाइए, उससे पूरा वीडियो है। और ये पकौड़ी बहुत टेस्टी है, चाय से लीजिए, मूली के पत्तों को फेंकिए नहीं और यूज़ कीजिए। साथ के अलावा पकौड़ी भी बनाइए। ओके बाय।